गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू. टुडे वी विल बी टेकिंग टू कॉन्स्टिलेशन, वन इज कोलंबा एंड अदर वन इज अपस. बट बिफोर दैट वी हैव टू वॉलंटियर्स टू प्रेजेंट टू अदर कॉन्स्टिलेशन एंड वन ऑफ देम इज अवनीश मनोळे एंड देन डॉक्टर पिकळे सर. सो वी विल स्टार्ट विथ अवनीश. अवनीश, यू कैन स्टार्ट. Sir, can you see my presentation? Yes, I can see. Please continue. Good evening, respected sir and my fellow students. I am Avanish, studying in class 7 from Atomic Energy Center School 2. Today, I will give information and discuss some points on Leo constellation. I want to thank Douglas sir for giving me this opportunity. Leo is one of the zodiac constellations. It is also one of the largest constellations in the sky. Leo represents the lion and is usually associated with the Nemean lion in Greek mythology. Location: Leo lies between Cancer to the west and Virgo to the east. Leo contains several bright stars, making it one of the most easily recognizable constellations in the night sky. Stars of Leo constellation. There are 9 stars in Leo constellation, like Avani, again, your presentation is on the first slide only. Okay, so there is some issue. You just I think you are not thorough with presentation. Just see once again. Yes, sir. I will try it again. No issues. Take your time. It's okay. Can I start? Sir, can you see it? Yeah. Now just try to move to the next slide. I'm seeing first slide. So now can you see the second slide? No, because you haven't moved to the second slide. You have to tick the second slide. No, sir. I have. See, you are using PPT, PowerPoint? Yes, sir. Then in PowerPoint, no? You are not in a full presentation mode. Now you are out of presentation. Okay, now move. Now you are in some second or third slide. Now start to go up and down so that we can see whether you are able to move or not. Go to the next slide. Okay, now it is visible. Okay, sir. Okay, now you can start again. Yeah. Leo is one of the zodiac constellations. It is also one of the largest constellations in the sky. Leo represents the lion and is usually associated with the Nemean lion in Greek mythology. Location: Leo lies between Cancer to the west and Virgo to the east. Leo contains several bright stars, making it one of the most easily recognizable constellations in the night sky. So here you can see Leo between Virgo and Cancer. Stars of Leo constellation. There are 9 stars in Leo constellation, like Algebra, Regulus, Denebola, etc. I will explain it one by one. Regulus, designated Alpha Leonis, is a blue-white main sequence star of magnitude 1.34, 77.5 light years from Earth. Its traditional name Regulus means the little lion. It is a double star visible
in binoculars with a secondary of magnitude 7.7, Beta Leonis. Parabola is at the opposite end of the constellation to Regulus. It is a blue-white star of magnitude 2.2336 light years from Earth. The name Denebola means the lion's tail. Algebra. Gamma Leonis is a component. The primary and secondary are visible in small telescopes, and the tetrahedron is visible in binoculars. The primary is gold-yellow giant star of magnitude 2.61, and the secondary is similar but at magnitude 3.6. They have a period of 600 years and are 126 light years from Earth. Its traditional name Algebra means the forehead. Zeta Leonis. It's called Adhaphora. It is an optical triple star. It is white giant star of magnitude 3.65, 260 light years from Earth. The second brightest, 39 Leonis, is widely spaced to the south and of magnitude 5.8. 35 Leonis is to the north and magnitude 6.0. Delta Leonis, it's called Zosma, is a blue-white star of magnitude 2.5858 light years from Earth. Epsilon Leonis, it is a yellow giant of magnitude 3.0 to 51 light years from Earth. 55 Leonis, it is a binary star 289 light years from Earth. Visible in small telescope, the primary is a blue-white star of magnitude 4.5 and secondary is a blue-white star of magnitude 6.3. Lota Leonis. It is a binary star visible in medium amateur telescopes. To the unaided eye, Lota Leonis appears to be a yellow tinged star of magnitude 2.40. They will be visible in small amateur telescope at their widest in the years 2053 to 2063. The system 79 light years from Earth has components of magnitude 4.1 and 6.7 with a period of 183 years. Tau Leonis. It is a double star visible in binoculars. The primary is a yellow giant of magnitude 5.0, 621 light years from Earth. The secondary is a star of magnitude 8. Mythology. In Greek mythology, Leo was identified as the Nemean lion which was killed by Hercules to the Romans during the first of his 12 labors. The Nemean lion would take women as hostages to its lair in a cave, luring warriors from nearby towns to save the damsel in distress to their misfortune. Leo was one of the earliest recognized constellations with archaeological evidence that in the Mesopotamians had a similar constellation as early as 4000 BC. The Persians called Leo Seir or Shir, the Turks Artan, the Syrians Aryo, the Jews Arye, the Indians Sinha, all meaning lion. The constellation is visible in both the northern and southern hemisphere. In northern hemisphere, the constellation can be seen from January to June. Yes. This is the location of Leo constellation today. We can see this
at the west side at 8:20. There is a meteor shower in November, which happens in Leo constellation. The Leonid meteor shower is annually active in month of November and is usually peaks around November 17 or 18. The shower is called Leonids because its radiant or the sky point or the point in the sky where the meteors seem to emerge from lies in constellation Leo. Thank you for your kind attention. I thank you. Okay, now you keep your mic on. You have to answer suddenly. What is light year? Avnish, you are in class 6th or 7th? Avnish, are you able to hear me? Your mic is off. Yes, sir. Which class we are in? 7th. 7th. So what you did is basically you took the information from internet, put it in a nice presentation, but you read it. Okay. Most of the things you are reading. So that is not the thing expected when we expect you to present here. I understand you are too young, but then the expectation is that what path I am following is to update you. So most of the time, whatever I know, I say, tell you, or most of the time I read out some information which is taken print out on the paper. But for you, it is expected that you will be presenting only one constellation. Maybe other time you will be presenting other, but that time the clarity should be there. Ek cheez to aap jyada content rakhne ki zarurat nahi hai. We keep those stars only jo dikhte hai aur wo hame kabhi aasman kisi ko dikha rahe hai to batana padega, explain karna padega. Wahi stars pe aap concentrate kar sakte ho. Apne kuch cheeze miss ki, wo hai deep sky object. Okay. तो डीप स्काई ऑब्जेक्ट का भी बहुत बड़ा लिस्ट होता है, उसमें जो ज्यादा मैग्नीट्यूड के हैं वो हमको लोगों को बताने हैं, क्योंकि कभी टेलीस्कोप होगा तो आप उसको बच्चों को या किसी ऑडियंस को दिखा सकते हैं. एंड देन सर्टन थिंग्स लाइक रीडिंग इट केयरफुली, जैसे जो प्रोनाउंसिएशन है वही प्रोनाउंसिएशन उसका करना है, भले आप उसको रीड भी कर रहे हो तो भी चलेगा. तो आपने मेरे आपके लिए इनकेस यू डोंट नो इट्स ओके, बट यू हैव टू टेल यस और नो. हेलो, यस सर, योर वॉइस इज ब्रेकिंग सर. अच्छा ठीक है सर, मेरी आवाज ब्रेक हो रही है. सर माइक ऑन करा? नहीं माइक ब्रेक नहीं होते. हां अवनीश, आई थिंक यू हैव नेटवर्क प्रॉब्लम, कारण तू जेव्हा बोलत होतास तेव्हा पण आम्हाला थोडा वॉइस ब्रेक होत होता. सो इट इज ओके, वी विल नाउ गो अहेड विद द डॉक्टर पिकळे एंड यू कैन स्विच ऑफ योर माइक. ऑलरेडी इट इज बीन स्विच्ड. पिकळे सर, यू कैन स्टार्ट. या आई विल बी स्पीकिंग अबाउट पेगासस कॉन्स्टेलेशन. ओके सर, अनफॉर्चूनेटली आई एम नॉट फैमिलियर विद पावर पॉइंट दैट मच, सो आई एम नॉट प्रिपेयर्ड एनी presentation on PowerPoint. No problem, sir. But I will talk about Pegasus constellation. Yeah. It is a constellation in the northern sky named after the winged horse Pegasus from Greek mythology. It was one of the constellations listed by 2nd century astronomer Ptolemy. It has an apparent magnitude, there are many stars with an apparent magnitude varying between 2.37 and 2.45. The brightest star in Pegasus is the orange supergiant Epsilon Pegasi, also known as NE, which marks the horse's muzzle. Alpha or Markov, Beta or Shiat, and Gamma or Algenib, together with Alpha Andromeda, in also known as Alpharas, form the large asterism known as the square of Pegasus. 12 star systems have been found to have exoplanets. As per Greek mythology, Pegasus was a winged horse with magical powers. One of the myths says that his hooves dug out a spring.
Pegasus was born when Perseus cut off the head of Medusa, who was impregnated by the god Poseidon. He was born with Chrysaor from Medusa's blood and later became the horse for Bellerophon, who was asked to kill the Chimera and succeeded with the help of Athena and Pegasus. Bellerophon asked Pegasus to take him to Mount Olympus. Though Pegasus agreed, he plummeted back to Earth after Zeus either threw a thunderbolt at him or sent a gadfly to make Pegasus buck him off. In Hindu astronomy, the great square of Pegasus contained the 26th and 27th lunar mansions, which represented a bedstead that was a resting place for the moon. Pegasus is the seventh largest of the 88 constellations. It is bordered by Andromeda to the north and east, Lacerta to the north, Cygnus to the northwest, Vulpecula, Delphinus and Equilus to the west, Aquarius to the south, and Pisces to the south and east. Pegasus is dominated by a roughly square asterism, although one of the stars, Delta Pegasi or Sira, is now officially considered to be Alpha Andromeda, namely a part of Andromeda, and is more usually called Alpheras. The body of the horse consists of a quadrilateral formed by the stars of Alpha Peg, Beta Peg, Gamma Peg, and Alpha and Andromeda, that is. Meyer has catalogued what he counted as 23 stars in the constellation, giving them Meyer designations Alpha to Psi. Epsilon Pegasi, also known as Enif, marks the horse's muzzle. It is the brightest star in Pegasus, and it is an orange supergiant of spectral type K21b that is around 12 times as massive as the Sun and around 690 light years distant from the Earth. Lying near Enif is AG Pegasi, an unusual star that brightened to magnitude 6.0 around 1885 before dimming to magnitude 9. It composed of a red giant and a white dwarf, estimated to be 2.5 and 0.6 times the mass of the Sun, respectively. Three stars with Meyer designations that lie within the great square are variable stars. Phi, Psi Pegasi are pulsating red giants, while Tau Pegasi, the proper name is Sam, is a delta spooky variable. Curb is almost 30 times as luminous as the Sun and has a pulsation period of 56.5 minutes. Zeta, Xi, Rho and Sigma Pegasi mark the horse's neck. The brightest of these with a magnitude of 3.4 is Zeta, also traditionally known as Homa. Theta Pegasi marks the horse's eye, also known as Biham. Is of magnitude, it has a 3.43 magnitude white main sequence star, 1.8 times as massive, 2.4 times as luminous, and 2.3 times as wide as the Sun. Alpha or Marca, Beta or Shared, Gamma or Alginid, together with Alpha Andromeda or Sira, form the large asterism known as the square of Pegasus. The brightest of these is Alpheras, was also known as both Delta Pegasi and Alpha Andromeda before being placed in Andromeda. The second brightest star is Shiat, a red giant of spectral type M2.5. Markab and Alginib are blue-white stars. They are enlarging and cooling to eventually become red giant stars. Markab has an apparent magnitude of 2.48, while Alginib is a Beta Cephei variable with varying magnitudes between 2.8 and 2.86. Eta and Omicron Pegasi mark the left knee, and Psi, the Pi Pegasi, the left hoof,
while Iota and Kappa Pegasi mark the right knee and hoof. Also known as Matar, Eta Pegasi is the fifth brightest star in the constellation, with an apparent magnitude of 2.94. It is a multiple star system composed of a yellow giant of spectral type G2. Omicron Pegasi has a magnitude of 4.79. It is a white subgiant. Pi and Pi Pegasi appear as an optical double to the unaided eye, as they are separated by 10 arc minutes and are not a true binary system. Pi is an aging yellow giant that is 2.5 times as massive as the Sun. IK Pegasi is a close binary comprising of A-type main sequence star and a white dwarf in very close orbit. 12 star systems have been found to have exoplanets. Now coming to the deep sky objects, M15, also known as NGC 7078, is a global cluster of a magnitude of 6.4, 34,000 light years from the Earth. NGC 7331 is a spiral galaxy located in Pegasus. NGC 7742 is a type 2 Seyfert galaxy. It is an active galaxy with a supermassive black hole at its core. Pegasus is also noted for its more unusual galaxies and exotic objects. Among them is Einstein's Cross, which is a quasar that has been lensed by a foreground galaxy. Another is Stefan's Quintet, which is another unique object located in Pegasus. It is a cluster of five galaxies at a distance of 300 million light years. And astronomers have predicted that all the five galaxies may eventually merge into one large elliptical galaxy. That's all. Okay, thank you. Keep your mic on. Yes. Okay. You tell me, what is globular cluster? What is NGC? NGC is the National Catalog, the catalog of deep sky objects. No, New General Catalog. Okay. New General Catalog. Uh-huh. See, certain things. Why I'm asking you this question? Yeah. When, like, see, you are reading Omicron or something like that. So Omicron. Yes. Okay. Yes. Yeah. Omicron. That is a Greek alphabet. Greeks have 24 alphabets, and these 24 alphabets, for those who are interested in astronomy, especially observational astronomy, they need to by heart all Greek alphabets. You need to remember all meteor showers. You need to understand which all comets or meteors are the major culprit to have or association with that particular meteor shower. Ye sari cheeze main padhaunga nahi padhaunga, that is not important. Important hai ki aapko ye sab cheeze samajh matlab आपको मैं पीपीटी प्रेजेंट करने या आपको मैं प्रेजेंट करने इसलिए बोल रहा हूँ कि आई एक्सपेक्ट यू कि आप उसको कैसे तैयार करते हैं। हम जब एक टॉपिक पे इंजीनियरिंग में सेमिनार देते हो या फिर सिक्स सेवन्थ में भी एक वाइवा होती है, हम सब कुछ पढ़ के जाते हैं ना, तो वैसे ही यहाँ पे आपको हर सेंटेंस का, हर वर्ड का मतलब थोड़ा तो पता होना चाहिए। इफ़ यू आर फ्रॉम सेवन स्टैंडर्ड, शायद 30-40% पता होना चाहिए। इफ़ यू आर बियॉन्ड ग्रेजुएशन, यू नीड टू नो एटलीस्ट 70-80%। तो उस तरीके से आपके लिए ये सारी चीज। अभी पिकड़े सर, आप मुझे बताइए आपका एज क्या है? My age is 59. You are still professional working? Yes, yes, very much in active practice. Okay, okay. आपका कहाँ है क्लिनिक? I go to Raheja Hospital in Mahim. Okay. नहीं, मैं ये क्यों पूछ रहा था? See, really speaking ना, अभी देखिए, अवनीश इज इन 7th स्टैंडर्ड, श्लोक इज इन 6th स्टैंडर्ड। बट ये बच्चे लोग जिस तरीके से ये कंप्यूटर मोबाइल टेक्नोलॉजी समझते हैं, वी कैन वेरी वेल अंडरस्टैंड देयर इज अ ह्यूज जनरेशन गैप व्हेन आई से कि मुझे जितना आता है उससे भी उनको बहुत ज्यादा आता है, उम्र का हिसाब करेंगे तो प्रोबेबली यू आर सच, मतलब आप मेरे से भी एक 15 साल बड़े हो, तो आपको नहीं आता है ठीक है, बट आपको कोशिश तो करनी होगी। यू मे बी आपके पास कुछ असिस्टेंट होंगे, आप उनसे सीख जाइए। हाँ, क्योंकि आपने इतना अच्छा जो लेक्चर दिया, उस लेक्चर में चार चांद लग जाते हैं अगर आप उसको
पीपीटी करके आप उसको पॉइंट करके देखते। इसके लिए मैं एक चीज भी सजेस्ट करूंगा, मैं आपको एक पूरी लिस्ट भेज दूंगा 10 लेक्चर की जो मेरे ही हमारे ऐसे ऑनलाइन के थ्रू हुआ था, दैट इज हाउ टू टीच ऑनलाइन। तो उसमें बहुत सारा आपका रिक्वायरमेंट कवर होगा, बट इट विल बी टू लॉन्ग सेशंस फॉर यू टू गो थ्रू। देख लीजिए जैसे हो पाएगा। ओके श्योर श्योर। सो विल नाउ गो टू माय सेशन। मेरी आवाज नहीं आ रही ना? ओके तो आपको बोलना है। ओके हाँ ठीक है, अभी दिख रहा है। ओके अभी अभी आ रहा आवाज आ रही है सबको, स्क्रीन भी दिख रहा है। ओके चलो लेट्स गो टू द फर्स्ट स्लाइड। दिस स्लाइड यू नो वी हैव 31 लेक्चर, 31st लेक्चर की आज की हमारी शुरुआत की। अमीश ने अच्छा प्रेजेंटेशन दिया, डॉक्टर पिकड़े जी ने अच्छा एक डिस्क्रिप्टिव ओरल स्पीच दिया, एंड नवाल टू डूइंग मिक्स ऑफ बोथ ओलंबा दैट इज पारावत एंड लेपिस दैट इज शशक। पारावत मतलब कबूतर जैसा, डॉग जैसा एक पक्षी, और लेपिस शशक मतलब रैबिट, एक्चुअली मतलब क्या हेयर बोलते हैं ना वैसे। इनके डीप का ऑब्जेक्ट देखेंगे बच्चों का, इसलिए पहले लिया कि मैं चाह रहा था लेटर सी की वो कैसे है। हमने इतना कुछ कवर किया है इसमें, आज के जो कॉन्स्टिलेशन है वो नहीं है, ये पुराना पीपीटी पुराने डेट का। अभी इसमें जरूरी एंड टॉरस हमने जब कवर किया तब उस मैप में हमारे आज के दो हीरो यानी लेपिस और कोलम्ब ये दो कॉन्स्टिलेशन थी। आपको दिखेगा कि प्रोमिनेंट ये दो कॉन्स्टिलेशन है वो ओरायन कॉन्स्टिलेशन। एक चीज तो मैं पूछना भूल ही गया, प्रद्युम्न माइक ऑन करो, आप नेक्स्ट क्लास के लिए प्रिपेयर्ड हो क्या ओरायन के साथ? यस सर। तो आज के क्लास के लिए भी प्रिपेयर्ड हो क्या? तो प्रद्युम्न आप आज के क्लास के लिए रेडी है कि अगले क्लास में ही ले ओरायन? सर नेक्स्ट क्लास। ओके ठीक नो ओके नाउ सो तो व्हाटएवर यू आर गोइंग टू कवर, आप जो कवर करने वाले हैं उसके बगल में ही ये दो कॉन्स्टिट्यूशन है और बहुत अच्छे से दिखती है। यहाँ इम्पोर्टेंट चीज क्या है कि आप लोग जब स्काई या मैप दिखाते हो तो एक चीज पे आप बिल्कुल ध्यान नहीं देते कि आपकी दिशा कौन सी। ये मेरी वेस्ट है जो आपके स्क्रीन में अभी दिख रही है, एंड इन दिस रेफरेंस जब मैं वेस्ट की तरफ मेरा फोरहेड करके खड़ा हूँ तो जब ईस्ट की तरफ से ये सब कॉन्स्टिट्यूशन राइज हो रही है तो आप देखोगे कि ओरायन थोड़ी साउथ की तरफ झुकी हुई और उसके भी सदर्न साइड में कोलंबा एंड लिपिस, और ये दोनों भी अच्छे से दिखती है और इसलिए इसको कवर करना इतना जरूरी है, इसलिए मैं आज इसको ले रहा हूँ। ओके सो नाउ दिस इज द स्काई ऑफ अप्रैल मंथ अराउंड 7:30। आप देख सकते हो कि अभी भी यहाँ पे जो ट्री लाइट है वो है अच्छे से, और यहाँ पे मैंने कॉन्स्टिलेशन दिखा दी है लाइट के ऊपर है 7:30 के आसपास, और इस कॉन्स्टिलेशन के नीचे आप देख सकते हो कि एक कॉन्स्टिलेशन है जो है सीलम। ओके सीलम है, डोरेडो है, विक्टर है,
इनकी बात कर रहा हूँ। ये कॉन्स्टिलेशन हमने कवर नहीं की जानबूझ के, क्योंकि एक्सट्रीम सदर तो उसको हम कभी तो बात नहीं कवर करेंगे। ओके नाउ वी विल गो टू द इंटर। ओके कोलंबा के बीच बात करेंगे। ये आप देख रहे हैं कि ये वो कॉन्स्टिलेशन, पूरा चित्र देख लीजिए, इट्स नॉट सो ब्राइट बट इट्स नॉट सो फीबल अल्सो। ये ब्राइट भी बहुत ज्यादा नहीं है बट बहुत कम ब्राइट भी नहीं है, और हॉराइजन के थोड़ा करीब है, और फिर भी ये कॉन्स्टिलेशन अच्छे से दिख। अभी आप बोलोगे बाजू में जो इससे ब्राइट दिख रहे हैं वो कौन? ऑब्वियसली कोई ओरायन का होगा तो कोई इसका होगा जो करीना वगैरह कॉन्स्टिलेशन का, या किसी और कॉन्स्टिलेशन का। तो ये चीज है जो हमारी आज की फर्स्ट कॉन्स्टिलेशन। अभी हम इसके और चित्र देखेंगे। हम देख सकते हो कि यहाँ पे, ओ सॉरी, यहाँ पे ये कबूतर जैसी दिखने वाली चीज जो है वो कोलंबा है, और ऊपर जो आपको दिख रहा है ये बेसिकली रैबिट है, मतलब डिफ्यूज। और इस तरफ जो आपको दिख रहे हैं वो है कैनिस मेज, मतलब ये जो ओरायन के साथ दो बड़े कुत्ते घूम रहे थे, उसके हंटिंग डॉग, उनमें से एक है ये, और एक दूसरा वो बात देखेंगे। तो ये उसका एक पिक्चर क्यू, मतलब चित्र स्वरूप रिप्रेजेंटेशन। अभी यहाँ पे आप एक अलग मेथडोलॉजी देख रहे हैं कि किस तरीके से तारों को अलग नंबर सिस्टम से रिप्रेजेंट किया जाता है, पर हम इसमें जाएंगे नहीं क्योंकि आप लोग एक चीज मैपिंग में दिखाते नहीं हो आपके प्रेजेंटेशन में, वो है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के मैप्स। वो जरूरी है क्योंकि उसमें हर चीज सही ढंग से, मैग्नीट्यूड का स्केल सही ढंग से, जैसे मैंने आप दोनों को भी, अवनीश और डॉक्टर को, एक सवाल नहीं पूछा कि आर यू रियली एबल टू अंडरस्टैंड कि जब मैं बोलता हूँ 2.5 मैग्नीट्यूड है, 2.45 मैग्नीट्यूड है, 4.45 मैग्नीट्यूड है, तो वो आपको समझ में आना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे आपको जो मैं हमेशा स्केल दिखाता हूँ, ये स्केल बहुत जरूरी है। आपको ये स्केल देख के समझ में आएगा कि जब हम एक बोलते हैं मैग्नीट्यूड एक और मैग्नीट्यूड दो, तो मैग्नीट्यूड एक वाला ब्राइट है मैग्नीट्यूड दो से, मैग्नीट्यूड -1 वाला ब्राइट है मैग्नीट्यूड वन से, और जब मैं बोलता हूँ किसी का मैग्नीट्यूड 0 है और किसी का मैग्नीट्यूड 1 है, तो दोनों के बीच में ल्यूमिनेसिटी का फर्क 1+1 वाला नहीं है, 1/100 वाला है। तो इतना ज्यादा ब्राइटनेस पड़ता है, कुछ गुना, 10 गुना, 100 गुना, इस तरीके से ये लॉगरिथमिक स्केल है। तो ये सब जो छोटे बच्चे हैं थर्ड फोर्थ फिफ्थ सेवन्थ, उनको शायद लॉगरिथमिक स्केल समझे नहीं, बट समझ में आना चाहिए कि सिंपल मल्टीप्लिकेशन या एडिशन या सब्ट्रैक्शन का स्केल ये नहीं, ये थोड़ा अलग टाइप का स्केल। ओके तो जैसे हम आगे स्टोरी में सुनेंगे, यहाँ आप देख सकते हो आराम से कि इसके इस तरफ में ये इस तरफ पीपीएस है, इस तरफ पिक्टर है, इस तरफ सीएलएम है, ऊपर की तरफ जाएंगे आप तो ये यहाँ पे पीपीएस है, यहाँ पे कैनिस मेजर है। इस तरीके से एक कोलंबा कॉन्स्टिलेशन के इर्द गिर्द बहुत सारी और कॉन्स्टिलेशन है। अभी हम चलेंगे इसके, ओह सॉरी भागता हूँ, इसके डिटेल। तो डिटेलिंग के लिए मैं आपके सामने सिर्फ यही चित्र रखता हूँ क्योंकि ये आपको काम आना। सो नाउ लेट्स गेट इनटू द वे वी ऑलवेज डिस्कस। हम बात करेंगे कि ये पर्टिकुलर कॉन्स्टिलेशन के साथ कोई खास माइथोलॉजी एसोसिएटेड नहीं है, बट फिर भी इसको जो नाम दिया गया है तो उससे जो एसोसिएटेड जानकारी है वो मैं आपको बता दें। आप जैसे समझ सकते हो कि एक फेंट कॉन्स्टिलेशन है सदर्न साइड में। ओके लेट 16th सेंचुरी में ऑफिशियली इसको डिसिग्नेट किया गया। ओके अभी ऑफ कोर्स भले ही उस पीरियड में उसको डिसिग्नेट किया गया हो, बट इट स्टैंड फॉर समथिंग विच इज अगेन कनेक्टेड टू समवेयर समवेयर। तो प्लैंसियस नेम, प्लैंसियस नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने इस कॉन्स्टिलेशन को कोलंबा यानी कोलंबा नौची, मतलब नोहाज डो। कौन है ये नोहाज डो? ये नोहा का वो कबूतर है, जब बाढ़ ग्रेट फ्लड आया था ना, वो जब कम होने लगा, रिसीड होने लगा, तो वो रिसीड हुआ कि नहीं
अभी हम लोग बाकी लोगों को या प्राणियों को बाहर छोड़ सकते हैं क्या नाव के, नौका के? ये जानकारी ढूंढने के लिए जिसको पहली बार छोड़ा गया उस बोट के ऊपर से, नोहा की नौका के ऊपर से, उस कबूतर का ये रिप्रेजेंटेशन है आसमान। ओके, दिस नेम इज फाउंड ऑन अर्ली 17th सेंचुरी ऑन सेलेस्टियल ग्लोब एंड स्टार एटलेस। ऐसे कई बार हुआ जब ये कॉन्स्टिलेशन को सर, वी आर नॉट एबल टू हियर यू। अच्छा, मुझे म्यूट किसने किया? असद झाला का? कोणी तरी माईक ऑन करा। आप इकडे सर, किती वेळ ऐकायला येत नव्हतं? जस्ट थोडासाच वेळ की भरपूर वेळ झाला? ऑलमोस्ट 3-4 मिनिटं सर। अरे बापरे बापरे, सॉरी मग मी रिपीट करतो। सॉरी सर, काय आहे ना, मी एका स्क्रीन वरून चालतो, त्यामध्ये कळत पण नाही मला की काय होत आहे। शक्यतो दोन मोबाईल ठेवायला पाहिजेत, पण माफ करा, चुकून ऑफ कोणीतरी, कारण मी तर स्वतः नाही म्यूट केला, तेव्हा ते कसं झालं मला कळलं नाही। होपफुली, सॉरी सॉरी सॉरी, एक्स्ट्रीमली सॉरी। विल स्टार्ट अगेन, थोडं फास्ट घेईन, चिंता नका। एक मिनिट, माझ्या दुसऱ्या स्क्रीनला बघतो, तसा मी लॅपटॉप चालू ठेवलाय। ओके, तो आपण एवढ्या लवकर काही डिस्क ऑब्जेक्ट मध्ये जात नाही आहोत, आपण ह्याच्याविषयीच बोलतोय आणि याच्याविषयीच थोडा वेळ बोलत राहणार आहोत। कारण मी जे कव्हर केलं ते फटाफट सांगतो मी तुम्हाला, मध्ये जे कव्हर केलं मी
तीन चार मिनट सॉरी सर सी आई वॉज टॉकिंग टू यू अबाउट द कॉन्स्टिलेशन इन विच आई सेड दैट कोलंबा हैज गिवन वन रिसेंट डिस्कवरी दैट सम ग्रुप ऑफ स्टूडेंट हैज फाउंड आउट दैट दिस पर्टिकुलर कॉन्स्टिलेशन हैज गॉट ब्लैक होल एंड द ऑब्जर्वेशंस वेर मेड बेस्ड ऑन द एक्सरे ब्लस्ट विच इज कमिंग फ्रॉम दिस पर्टिकुलर कॉन्स्टिलेशन Then Columba is a faint constellation. It stands for what we already studied. And then now this particular constellation takes 1.31% of the southern celestial hemisphere. And the area is approximately 270 square degrees. Then we have talked about right ascension. So 5 hours or 6 hours ke beech mein hai. Declination minus 27 degree to minus 43 degrees. Main star 5 hai, but Flamsteed method ke hisab se 18 star आइडेंटिफाइड है और फिर आगे जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एक ही तारा है जिसमें प्लैनेट्स है और एक ही तारा है जो तीन से मैग्नीट्यूड तीन से ब्राइट एंड दैट इज बेसिकली फैक्ट विच इज द अल्फा कोलंबा और 2.65 उसका मैग्नीट्यूड है और हम बात कर रहे थे चाइनीज एस्ट्रोनॉमी की चाइनीज एस्ट्रोनॉमी का जिक्र मैं हमेशा इसलिए करता हूँ क्योंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं एक तरीके से नहीं मैं देख रहा था कि गलती से प्लीज रोटेट योर स्क्रीन ये भी बढ़ गया बात आप चैट बॉक्स में तो लिख ही सकते हो ओके तो आप लिखते भी नहीं हो इट्स ओके सर आई कैन नॉट हियर यू ओके ये पुराना है लिख रहे सर आई थिंक म्यूटेड ओके यू आर म्यूटेड ओके ओके सॉरी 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 आप लोग सब लिखते हो मैं देखता नहीं Now we'll come to that particular part again. Sorry. So we were telling the Chinese astronomy important hai because that is one of the oldest civilization like the Indian subcontinent. So the modern constellation Columba, according to the Chinese constellation segmentation, white tiger of the west mein hai and the vermilion bird of the south. Abhi ye kya hai ye mujhe bhi nahi samajh mein aata. But unke do hisse hai jisme traditionally iranography unka classified hai. The name of the western constellation in modern Chinese is Tianzhezhu, meaning the heaven dove constellation. Dekhiye, similarity phir bhi maujood hai hi. These people, Chinese people, which are far away from this particular all so-called Catholic culture in the past, to bhi unke paas bhi wahi dove wala hi constellation hai. Now we'll go into the list of stars. The Columba is rather not so bright. Stars having bright star only one alpha columba being the only of magnitude 2.7 blue white star hai ye bhi mujhe aapko jin log present karte unko puchna tha ki color jab aap tare ka batate ho ki koi blue hai koi yellow hai koi orange hai koi red hai to aap exactly kya batana cha rahe ho aur ye pata kya jankari kya batata hai humko ye aapko shayad mujhe batana chahiye puchna chahiye tha to maine puch nahi paya kyunki main bhul gaya so यहाँ पे जो अरेबिक नेम है इस पर्टिकुलर कॉन्स्टिलेशन का ब्लू व्हाइट स्टार का ट्रेडिशनली अरेबिक नेम फैक्ट मींस द रिंग ऑफ डो जो कबूतर होता है उसको जो रिंग होती है वो है और एंड इज 268 लाइट ईयर्स फ्रॉम अस द ओनली अदर स्टार नेम इज अ बीटा कोलंबी विच इज अलाइक नेम वासन एंड इट इज ऑरेंज ह्यूज जायंट स्टार मैग्नीट्यूड 3.1 है और अपने से तकरीबन 87 लाइट ईयर की दूरी पे ओके अभी ऐसा भी बोला जाता है द कॉन्स्टिलेशन में एक रनअवे स्टार है ब्लू कोलंबा व्हिच वाज प्रोबेबली एक्सपेल्ड फ्रॉम द ओरायन सिस्टम अब ये सारी चीजें नेट पे इजीली अवेलेबल है तो मैं आपको बताता रहता हूँ बट रियली स्पीकिंग इसके डिटेल जानकारी खास जानकारी मुझे भी ज्यादा नहीं है So now we go ahead with deep sky object. NGC 185 आपके सामने और मैंने पिकले सर को पूछा था कि what is globular cluster? तो NGC 1851 globular cluster है. Globular cluster की खासियत ये होती है कि globular cluster के सिस्टम में जो भी तारे आते हैं वो आप एक दूसरे से gravitationally connected है. ये बहुत ही क्लोज पैक स्टार सिस्टम है जिसमें कभी कभी लाखों करोड़ों तारे रहते हैं और ऐसे सिस्टम को जो
एक दूसरे से ग्रेविटेशनली लॉन्ग क्या बोल सकते हैं आप बाउंडेड है उनको ग्लोबुलर क्लस्टर बोला जाता है, जबकि ओपन क्लस्टर एक दूसरे से ग्रेविटेशनली बाउंडेड होने की जरूरत नहीं। तो ये दो मेजर टर्मिनोलॉजीज है जो हमने इसके पहले भी पढ़ी थी। अभी हमने ये 1851 का चित्र देखा, ये रिलेटिवली मासिव ग्लोबुलर क्लस्टर है। एस्ट्रोनॉमर जॉन ड्रेयर डिस्क्राइब्ड इट एज नॉट वेरी ब्राइट बट वेरी लार्ज राउंड वेल रिजॉल्व्ड एंड क्लियरली कंसिस्टिंग ऑफ सो मेनी स्टार्स। इट इज लोकेटेड एट 39.5 किलो लाइट ईयर, किलो मतलब उसको 1000 रख दो तो मतलब 40,000 लाइट ईयर के दूरी पे ये सूरज से है। ओके, गैलेक्टिक सेंटर से भी कुछ इसी तरीके से दूर है, तकरीबन 50,000 लाइट ईयर की दूरी पे है। आपको मालूम ही होगा कि आपकी जो गैलेक्सी है उसका डायमीटर ही तकरीबन 100,000 लाइट ईयर है, तो रेडियस की बात करें तो 50,000 लाइट ईयर के आसपास हो गई। ये गैलेक्टिक सेंटर से तकरीबन इतना दूर है ऐसा वो बोल रहे हैं, मतलब एक्सटर्नल पेरिफेरी में। द ऑब्जेक्ट हैज शेपलेस सोलर कॉन्सेंट्रेशन क्लास इंडिकेटिंग डेंस सेंट्रल कॉन्सेंट्रेशन। इट हैज वन ऑफ द हाइएस्ट कॉन्सेंट्रेशन नोन फॉर द गैलेक्टिक ग्लोबुलर क्लस्टर। अभी ये ग्लोबुलर क्लस्टर और गैलेक्सीज बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, क्योंकि इनके सेंटर में कभी कभी ब्लैक होल होता है और वो पकड़ पकड़ के करीब वाले मतलब जो सेंटर के करीब है उन तारों को जोर से घुमाता रहे, एंड दैट इज समटाइम्स गिविंग एविडेंस ऑफ प्रेजेंस ऑफ द ब्लैक होल। ये सारी चीजें आप इंटरनेट पे पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये सारी चीजें आप बहुत सारी किताबें बहुत सारे कंटेंट के लिए पढ़ोगे तो ऑटोमेटिकली आपके मुंह से निकलेंगी जब आप किसी टॉपिक पे एस्ट्रोनॉमी की बात करें। बट मेरे ख्याल से आप लोग ज्यादा पढ़ नहीं रहे हो तो नॉर्मली आपका बहुत सारा समय जो है वो प्रेजेंटेशन आपने जो बनाया वो पढ़ने में जाता है। तो आप कोई भी चीज प्रेजेंट करने के लिए बनाते हो तो उसको कम से कम 4-5-10 बार पढ़ना चाहिए। तो जब आप ऑफिशियली पढ़ोगे तो आपका स्लिप ऑफ टंग नहीं होना चाहिए, या आपको वर्ड ही पढ़ने नहीं हो रहा ऐसा नहीं होना चाहिए, या आपका मूड सोने का है और आप लेक्चर ले रहे हो ऐसा फील नहीं होना चाहिए। ओके, तो एनजीसी 1851 इज एस्टिमेटेड टू बी 9.2 बिलियन ईयर्स ओल्ड। अभी हम हमेशा यूनिवर्स का जन्म 13.8 बिलियन ईयर्स बोलते हैं, तो आप समझ सकते हो कि इट इज अप्रोक्सीमेटली वेरी ओल्डर जनरेशन सिस्टम विद 551,000 टाइम्स द मास ऑफ द सन। आप अभी समझ सकते हो ये जो मास ऑफ द सन है उससे तकरीबन 551,000 टाइम्स बड़ी है ये, तो मतलब 5.5 लाख गुना बड़ा सिस्टम है सूरज के मास। क्योंकि सूरज एक एवरेज स्टार है, अलग बात है। इसमें और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसके बारे में मैं अभी यहाँ जिक्र इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि हमें जाना है नेक्स्ट चित्र की तरफ। और उसके पहले इसमें एक मिली सेकेंड पल्सार है एनबीसी 1851 में, and it's orbiting massive object that may also be a neutron star. ये पल्सार न्यूट्रॉन स्टार ही होता है क्योंकि वो पल्सेस छोड़ता रहता है उसके पोलार रीजन से। द पेयर हैव ऑर्बिटल पीरियड ऑफ 18.8 डेज विद अ लार्ज इसेंट्रिसिटी ऑफ 0.89। ओके, 43 आरआर लाइरी वेरिएबल्स हैव बीन डिस्कवर्ड इन दिस क्लस्टर। अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं, NGC 1792 इज अ स्पाइरल गैलेक्सी of magnitude 10.2. It was discovered by James Dunlop in October 1826, located approximately 3.64 crore light years away from Earth. करीब वाला चित्र है जो हबल स्पेस टेलीस्कोप से लेके लिया गया है। अभी हम चलते हैं NGC 1303 की तरफ। तो एनजीसी ये आपको जो चित्र दिखाया है वो एकदम करीब से कुछ तकलीफ है, मेरी आवाज नहीं आ रही है। सॉरी, कौन है किसी को कोई प्रॉब्लम? एनजीसी 1300 का ये चित्र है और आप अगर देख सकते हो कि ये सारी चीजें जो है ये गैलेक्सी का रिप्रेजेंटेशन है, बाकी कुछ ज्यादा नहीं है। तो इसमें हम लोग ज्यादा वक्त इसलिए नहीं गुजारेंगे,
ज्यादा वक्त हम इसलिए इतने सब चीज में नहीं डाल रहे क्योंकि मेरा मेरे बगल में एक्चुअली दूसरा भी लेक्चर मैडम का चल रहा है, तो मुझे थोड़ा सा जल्दी करना पड़ता है। तो ये एनजीसी 1300 एक गैलेक्सी है, स्पाइरल आर्म गैलेक्सी। ओके, जैसे सर उसने बात की, हाँ सर ने एक टेपर्ड गैलेक्सी की बात की, तो ये उसी की तरह एक चित्र है। यानी ना अभी मैं आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे आज की क्लास रोकने के पहले जो जानकारी दे रही है वो दे देता हूँ। ये नेक्स्ट कॉन्स्टिलेशन वो अगली बार हम लोग ले लेंगे। आई कम आउट ऑफ प्रेजेंटेशन एंड टॉक टू यू डायरेक्टली सो दैट मुझे समझ में आ जाए। Some day back, I got some request from Marine College, okay, to deliver lecture on astronomy to develop enthusiasm, interest of those colleges. So, college कौन है, किधर है, ये सब नहीं बताऊंगा, but fees आप सुनोगे, so it is approximately 20 to 25 lakhs rupees for complete course of BSc or whatever engineering, 3-4 साल जो भी, और syllabus is 10% of इवन 10% से भी कम ऑफ आवर एस्ट्रोनॉमी कोर्स। अभी उनको नेविगेशन सीखना है, उनको मरीन इंजीनियरिंग के टेक्निकल फंडे सीखने, शिप चलाना सीखना है, शिप रिपेयर करना सीखना है, बट जो नेविगेशन की कला सबसे कोर एंड इम्पोर्टेंट नॉलेज माना जाता था फॉर दी शिप, मतलब जो भी खलासी या दरियावर्दी या जो भी आते थे डिस्कवरर कोलम्बस जैसे, उनके लिए सबसे जरूरी नॉलेज था एस्ट्रोनॉमी। तो जब मैंने वहाँ की कुछ चीज़ें प्रिपेयर की उनके लेक्चर के लिए, तो मुझे कुछ नई चीज़ें मालूम पड़ी। उसमें बहुत सारी चीज़ें हमारी ही जानकारी की है, बट अगली बार अगर मैं या उससे बाद में मैं भूल जाऊँ तो मुझे ज़रूर याद दिला रही है कि आई हैव सपोज टू ब्रीफ यू ऑन नेविगेशनल एस्ट्रोनॉमी। तो ये चीज़ मेरे दिमाग में पक्का रहेगा, बट मैं भी आपको कभी इस पे एक अलग से 10-15 मिनट का छोटा सा लेक्चर दे दूंगा। ओके, तो आज 9:50 हो गए, हमेशा मैं थोड़ा अपना टाइम क्रॉस करता हूँ। आई एम सपोज टू टेक 45 मिनट सेशन ओनली, बट आप लोगों को मैं वक्त इसलिए दे रहा हूँ जानबूझ के, ताकि आपको थोड़ी बोलने की आदत हो जाए और आप लोग सही मायने में प्रेजेंटेशन का तरीका सीख जाए। तो होपफुली आज का सेशन अवनीश के लिए, मनो पिकले सर के लिए कुछ इंटरेस्टिंग रहा होगा, बाकी लोगों के लिए भी। अगर आप कोई भी कॉन्स्टिलेशन, मतलब किसी ने वो पहले ही लेक्चर दिया है तो भी आप दे सकते हो, बट डोंट गो बियॉन्ड 5-7 मिनट्स। तो मतलब हर बार दो लोग बात करने की कोशिश करेंगे तो अपनी कॉन्स्टिलेशन रिवाइज होती रहेगी। जानकारी में माइथोलॉजी, लोकेशन एंड वेरी इंपॉर्टेंट इज स्पेशल थिंग्स लाइक अ मीटियर शावर होता है क्या, फिर कौन से प्रोमिनेंट स्टार्स है, उनकी दूरी कितनी है, उनका टाइप कौन सा है, वो सूरज के कंपैरिजन में कितने बड़े छोटे हैं, फिर डीप स्काई ऑब्जेक्ट्स में कौन सी चीज़ें हम देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें थोड़ा लिस्ट आउट किया करें। तो जस्ट सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस जो बीच में आपको हुआ, क्योंकि मैं म्यूट हो गया था, कैसे मुझे नहीं पता, तो वो 2-3 मिनट के लिए सॉरी, बाकी एवरीथिंग वॉज ऑल राइट। जो सजेशंस मैंने अवनीश और पिकले जी को दिया, आप बुरा मत मानिए, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स, क्योंकि मैं लेक्चर देता रहता हूँ तो कुछ चीज़ें मुझे कभी कभी ऐसी लगती है कि आपको बताऊं, इसलिए बताता हूं। देयर इज नो ऑफेंस इन दिस। सो थैंक यू वेरी मच फॉर योर काइंड पेशेंट लिसनिंग। आप कभी डाउट्स नहीं पूछते, बट कुछ डाउट्स है तो प्लीज चैट बॉक्स में लिखिए, ताकि आई विल बी एबल टू। सर यू आर म्यूटेड, ये कब हुआ? वो बहुत पुराने जमाने की बात है। हाँ, लास्ट में किसी का। एनीवेज, तो अभी किसी को कुछ डाउट है तो प्लीज बताइए। वॉइस इज ब्रेकिंग? नो, आप जब चैट बॉक्स में लिखते हो तो 948 में किसी ने लिखा, 948 में दूसरे किसी ने लिखा, बट बाकी लोगों ने नहीं लिखा, जबकि प्रेजेंट कौन कौन है देखिए, अवनीश है, हेमंत पिकड़े सर है, बड़गुजर है, बांडकर है, देन देर वॉज सम ऐश्वर्या आल्सो। तो मुझे नहीं लगता इस तरीके का कोई प्रॉब्लम होगा, बट होगा तो थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए। नाउ आई एम क्लोजिंग द सेशन, एनीबडी हैज गॉट एनी डाउट आप पूछ सकते हो, नहीं तो हम क्लास रोक देते हैं, अगले वेडनेसडे को फिर से मिलेंगे। थैंक यू वेरी मच, टाटा, बाय बाय।
चलो अगर किसी को कुछ डाउट नहीं है तो टाटा बाय बाय। ऐश्वर्य आवाज पर मुझे दिखी नहीं। थैंक यू। चलो बाय बाय। ओके भाविया थैंक यू बाय बाय। चलो भव्या लीव द क्लास।